नमस्कार, वीए ग्राफिक्स में आपका स्वागत है। आज हम एक साधारण स्केच को CorelDRAW की मदद से आकर्षक गोल्डन बर्ड लोगो में बदलना सीखेंगे। आज हम एक साधारण स्केच को CorelDRAW की मदद से आकर्षक गोल्डन बर्ड लोगो में बदलना सीखेंगे। यदि आप भी प्रोफेशनल लोगो डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें।
यदि आपको यह डिज़ाइन उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें और ऐसे ही रचनात्मक वीडियो के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।